मैं दूसरा मंगाया, मैंने खुद आज 4 खोले हैं, मेरे पैसेंजर्स ने 4 नहीं खोले। हमारे पूरा आज वाले एक बात बताइए ना, I could not consume the curd. I could not consume the curd. मेरे सामने, मेरे जस्ट बाजू में 1 साल का बच्चा बैठा था। मैं खाना खा रहा हूँ, दाल मेरे मुंह में था, मेरी बुआ बोलती है कॉकरोच निकला दाल से। मेरा सेम खाना 80 साल का दादा खा रहा है, उनका पेट कॉकरोच ले सकता है। सर वहाँ पे क्या ना अपना ड्यूटी वो भी रहते हैं जी। आप बताओ, आप सेम खाना खाते हो? अभी मैं क्या करूँ? ट्रेन सेम पे खाना। अच्छा, अभी मैं क्या करूँ वो बताओ। अलग से खाना खा रहे हो? अभी क्या करूँ अलग से खाना वो छोड़ो, अभी क्या करूँ मैं बताओ। आप कमरे लगे कंप्लेंट